एवरीवन, वेलकम टू अन्नपूर्णा किचन विद श्वेता। तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे, लेकिन आजकल जो वायरल चल रहा है उसमें काफ़ी सारे लोग अच्छे नहीं भी हैं। उनमें से एक मैं हूँ जिन जो वायरल का शिकार हो गई हूँ। तो अभी जो वायरल चल रहा है उसके लिए मैं एक काढ़ा बना रही हूँ। मैं ये काढ़ा अपने लिए खुद के लिए बना रही थी, तो मैंने इसका शूट कर लिया। आप लोग के साथ भी इसको शेयर कर देती हूँ, जिससे कि आप लोग इसको पहले से ही पीते रहिए। मैंने ये गलती की कि मैंने पहले से नहीं पिया, और जब बीमार पड़ गई तो अब पीना ही पड़ रहा है। तो अगर आप लोग इसको पहले से ही पीते रहेंगे तो आई थिंक ये आपको जो वायरल है वो कम असर करेगा। अगर होगा भी, मेरे हिसाब से तो होना ही नहीं चाहिए इसको पीने के बाद। अगर होता भी है तो आपको वायरल का असर कम होगा, आप जल्दी ठीक हो जाएंगे। तो मैं ये अपने लिए बना रही हूँ काढ़ा। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। इसमें मैंने 2 ग्लास के करीब पानी डालकर एक पैन में रख दिया है गैस पे। और ये पानी हल्का सा गर्म होने के बाद इसमें आप खूब सारे तुलसी के पत्ते डाल दीजिए। आपके पास आई थिंक तुलसी के पत्ते तो होंगे, नहीं होते हैं तो आप कहीं से देखकर लेकर आइए तुलसी के पत्ते। और ये 2 पत्ते मैंने गिलोय के डाल दिए हैं। गिलोय बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है हेल्थ के लिए। इसको तो आप डेली भी पी सकते हैं। डेली, अभी तो सर्दियाँ आ रही हैं तो सर्दियों में तो ये काढ़ा बहुत अच्छा रहता है। तो अभी जब गला ख़राब है या कोई प्रॉब्लम है तो आप ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाइए इसको। तीखा थोड़ा ज़्यादा हो जाए तो भी चलेगा, लेकिन अगर नॉर्मल डेज में आप पीते हैं तो आप इसमें 1 पत्ता गिलोय का डालिए और तुलसी के पत्ते भी 4-5 डाल लीजिए। यहाँ पर मैंने 4-5 काली मिर्च और 2 लौंग ले ली हैं। इसके साथ में एक टुकड़ा मैं अदरक का भी लूँगी। इन सबको मैं एक साथ कूट के और इसमें डाल दूँगी। इसको अच्छे से कूट लीजिए, जिससे कि इसका जो रस है अदरक का वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। ये अदरक जितनी अच्छे से कूटी जाएगी उतना ही अच्छे से इसका जूस जो है वो पानी में जो बॉईल होगा तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं अदरक वॉश करके इसमें डाल के और कूटने जा रही हूँ। गाइस, अगर आपको मेरी आवाज़ क्लियर समझ में नहीं आ रही हो तो क्योंकि मेरा गला काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, इसलिए मैं बोल नहीं पा रही हूँ। लेकिन मैंने ये शूट करा था तो मैंने इसमें अपनी वॉइस डालनी ही थी, तो इसलिए मेरी वॉइस अगर सुनने में कोई प्रॉब्लम हो रही है आपको तो उसके लिए सॉरी। तो ये मेरी अदरक अच्छे से यहाँ पर कूट चुकी है। अब मैं इसको इस पानी में डाल दूँगी। पानी भी आप देख सकते हैं अच्छे से गर्म होने लगा है। ये जब तक पानी अच्छे से बॉईल नहीं होता ना, ये सारी चीज़ें डालने के बाद आपको पानी अच्छे से खौलाना है। लगभग ये 2 ग्लास का पानी 1.5 ग्लास हो जाए। 2 ग्लास पानी जब 1.5 ग्लास रह जाएगा तब आपको इस गैस की फ्लेम को बंद करना है। अदरक, लौंग, काली मिर्च और अदरक का जो पेस्ट मैंने बनाया है वो डाल दिया है इसमें। अब ये अच्छे से तब तक खौलाऊंगी मैं जब तक इसका पानी 1.5 ग्लास तक ना रह जाए। ये अच्छे से, इसमें कलर भी चेंज हो जाएगा। ये खोलते खोलते इसका पानी जो है वो एकदम आपको पीला दिखने लग जाएगा। अब इसमें एक इंग्रेडिएंट और बचा है, वो भी मुझे डालना है, जो आई थिंक आप सभी को पता होगा कि हमारे हेल्थ के लिए और गले के लिए बहुत अच्छा रहता है, जो कि है हल्दी। हल्दी हमारे गले के लिए बहुत अच्छा रहता है। नॉर्मली डॉक्टर्स भी बोलते हैं कि अगर हमें गरारे करने हैं तो हल्दी के पानी से आप करिए, या सीधा नमक डालकर करिए गरारे, उससे भी फ़ायदे मिलते हैं। मैं भी अभी कर रही हूँ। आप गुनगुने पानी में, अगर आपका गला ख़राब है, गुनगुने पानी में थोड़ी सी 1 चुटकी हल्दी डालकर और उससे आप सुबह के टाइम में या शाम के टाइम में गरारे करें तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है, गले को आराम भी रहता है उससे। तो इसमें भी मैं 1 चुटकी हल्दी डालूंगी अभी। ये लगभग हमारी 1 से 2 चुटकी के करीब ही हल्दी है, आप देख सकते हैं। मैंने बहुत थोड़ी सी डाली है, ज़्यादा नहीं डालने की ज़रूरत होती है कि ज़्यादा डालेंगे तो ये बहुत ज़्यादा कड़वा हो जाता है।
फिर आपसे पिया नहीं जाएगा। मैंने 2 पत्ते गिलोय के डाले क्योंकि मेरी गले की हालत थोड़ी ज़्यादा ही ख़राब है, इसलिए। लेकिन गिलोय भी आप वैसे नॉर्मली 1 ही पत्ता डालिए क्योंकि 2 पत्ते से काफ़ी कड़वा हो जाता है, फिर पीने में थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। नॉर्मल डेज़ में आप बच्चों को भी सुबह शाम इसको बना कर दीजिए। बच्चे जो है ज़्यादा तीखा नहीं पी पाते हैं। मेरी बेटी को सिर्फ तुलसी का मैं बना कर देती हूँ, तुलसी के साथ में आधा पत्ता गिलोय का डालती हूँ और बाकी कुछ भी नहीं डालती हूँ। ये लौंग है, काली मिर्च है, हल्दी है, अदरक है, ये सब मैं स्किप कर देती हूँ क्योंकि जब तीखा होता है तो वो पीती ही नहीं है। तो बच्चों को आधा पत्ता जो गिलोय का है वो, और कम से कम 6-7 पत्ते तुलसी के डालकर उबाल कर उनको सुबह शाम 1-1 कप पिला दीजिए। वो आराम से पी लेंगे, मेरी बेटी पी लेती है। अभी जो वायरल चल रहा है उसका आई थिंक असर कम रहेगा अगर ये पहले से ही पीते रहेंगे तो, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि नहीं हो, क्योंकि हो भी सकता है, लेकिन ये सब चीज़ें हम पहले से करते रहेंगे तो शायद उसका असर जो है वो कम रहेगा हमारे ऊपर। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर कि अभी अच्छे से उबाल आने लग गया है इसमें। ये उबाल जो है अच्छे से आते रहेगा, कम से कम 5 से 10 मिनट तक इसको आपको इसी तरीके से उबालना है। और इसको जब तेज़ उबाल आए तो आपको गैस को सिम कर देना है, जिससे कि ये आराम से धीरे धीरे पकता रहे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना इसका कलर जो है वो चेंज होने लग गया है। ये ऐसे ही जब मैं छानूंगी तो इसका कलर जो है एकदम पीला पीला सा हो जाएगा और ये अच्छे से उबलने लगा है हमारा ये काढ़ा। ये उबलते उबलते काफ़ी कम हो जाएगा, आई थिंक आधा ही रह जाएगा। लेकिन आपको 2 गिलास पानी अगर रख रहे हो तो 1.5 गिलास तक रह जाए तो आप उसको फिर बंद कर दो, 5-10 मिनट उबाल के उसको बंद कर दो। ये हमारा काढ़ा जो है लगभग रेडी हो चुका है। तो ये हमारा काढ़ा यहाँ से देख सकते हैं आप कितना कम रह गया है, खोलते खोलते इतना ही आपको रखना है। और उसके बाद इसको आपको एक कप में छान लेना है कांच के, फिर आपको ठंडा करके आराम से इसको पीना है। तो अगर आपको ये मेरी रेमेडी पसंद आई हो तो आप एक बार ज़रूर इसको ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मेरी रेमेडी कैसी लगी, आपको इससे फ़ायदा मिला या नहीं मिला। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।